मूसलाधार बारिश ने थामी मायानगरी की रफ्तार। एक बार फिर से मुंबई में भारी बारिश ने आफत पैदा कर दी है। शुक्रवार से लगातार हो रही बारिश ने मुंबई की रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया है। मुंबई में मूसलाधार बारिश का दौर आज भी जारी है, इसलिए विभाग ने लोगों को सचेत रहने की सलाह दी है। आपको बता दें कि पिछले 3 दिनों से हो रही बारिश की वजह से अंधेरी, धारावी, बोरीवली समेत करीब 10 इलाकों में सड़कों पर पानी भरा हुआ है। बारिश का असर मुंबई की लोकल सेवाओं पर भी पड़ा है। मुंबई में बारिश का आज लगातार चौथा दिन है। बोरीवली, कांदिवली, गोरेगांव, सायन और घाटकोपर में तेज बारिश के कारण सड़कें पूरी तरह से पानी से भर गई है। मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि आज समुद्र में हाई टाइड आ सकती है। भारी और लगातार बारिश की वजह से मुंबई के किंग सर्किल इलाके में, दादर ईस्ट में और सड़कों और गलियों में इतना पानी भर गया है कि बच्चों को स्कूल जाने के लिए पानी में उतरकर जाना पड़ रहा है। भारी और लगातार बारिश की वजह से मुंबई के सायन और मातुंगा रेलवे स्टेशन के बीच रेलवे ट्रैक पर पानी भर गया है। पश्चिम रेलवे ने जानकारी दी है कि मुंबई डिवीजन के पालघर में लगातार बारिश की वजह से सुबह 4:30 बजे से पटरियों पर भारी जल जमाव है। इसे देखते हुए कुछ ट्रेनों को रेगुलेट किया गया है। पश्चिम रेलवे ने कहा है कि लगातार बारिश की वजह से पालघर में रेलवे ट्रैक पर काफी मात्रा में पानी भर गया है, जिसकी वजह से पश्चिम रेलवे ने इस रूट पर कुछ ट्रेनों को कैंसिल कर दिया, जबकि कुछ ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट किया गया है। पश्चिम रेलवे के वरिष्ठ अधिकारी स्थिति पर कड़ी नजर रखे हुए हैं। बृहन मुंबई महानगर पालिका के अधिकारियों के मुताबिक शहर के विभिन्न हिस्सों में शॉर्ट सर्किट, पेड़ उखड़ने या टहनियां गिरने के कई मामले सामने आए हैं। लेटेस्ट खबरों की अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बने रहिए पुलिस डायरी न्यूज के साथ। धन्यवाद।